तो फ्रेंड मैं हूं जुनेद मिस्त्री, कार केयर पॉइंट क्रॉसिंग रिपब्लिक गाजियाबाद और गाड़ी है मारुति की स्विफ्ट 2023 मॉडल BS6 और गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो माइलेज के रिलेटेड प्रॉब्लम है और साउंड ज़्यादा कर रही है गाड़ी। एक्सीलेटर लेते के साथ ही जैसे टर्बो की आवाज़ होती है ऐसे सीटी मार रही है। तो ये जो सेंसर है ये सर ने कंपनी में 2 दिन पहले लगाया था, तो ये सेंसर पूरा अच्छी तरीके से टाइट नहीं हुआ है और न ही तो ये अब सेंसर खुल रहा है और न ही टाइट हो रहा है। तो इसे बाहर निकालेंगे और चेक करेंगे अच्छी तरीके से। तो ये हमने बाहर निकाल लिया है। तो इसका देख सकते हो जो प्लेटिनम होता है, जो मट्टी होती है सिलेंसर के अंदर, वो भी पूरी टूट के बिल्कुल नीचे की तरफ आ गई। अभी मैं क्लियर करके आपको दिखाऊंगा। तो ये देख सकते हो ये पूरी सेंसर से टच हो रही है, जबकि ये सेंसर से बहुत काफ़ी ऊपर होती है। तो ये टूट के पूरी नीचे आ गई है। तो इसे निकालेंगे और इसमें साउंड भी आ रहा है, देखो पूरी बज रही है। और इसे टोटल बॉडी को भी इसकी क्लीनिंग कर देंगे तो माइलेज में ज़्यादा ही परेशानी आ रही है बिल्कुल, जबकि स्विफ्ट जो है 20 से 25 का एवरेज देती है और ये सर्वर बता रहे हैं कि 10 से 12 का एवरेज देती है। तो ये पूरी मट्टी हमने इसके बाहर निकाल ली है। इसके जो टुकड़े हैं वो जेन्युइन मट्टी नहीं है, ये जो कंपनी देती है लगा के वो नहीं है, किसी टेक्निकल ने अलग से बनवा के वेल्डिंग भी आप देख सकते हो, अलग से वेल्डिंग करवा के और इसके अंदर फिटिंग करवा के। और गाड़ी लिए सर ने अभी डीलर से, तो या तो ये डीलर ने करा है या कह नहीं सकते। और सेंसर की चूड़ी देख सकते हो आप, ये कंपनी के काम है, कंपनी वालों ने लगा 2300 रुपये ले लिए और वाट लगा दी सेंसर की। तो हमने दूसरा पीस मंगा लिया है और इसे फिटिंग करेंगे। ये भी फुल ओरिजिनल नहीं है MGP का जो मंगाते वो तकरीबन 25,000 रुपये का था। तो ये फिटिंग कर दिया और गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है और ओके की रिपोर्ट हो गई है हमारी गाड़ी। चेक लाइट भी चली गई है गाड़ी के अंदर से और साउंड भी अच्छे हो गए हैं। बिल्कुल पता भी नहीं चल रहा कि गाड़ी स्टार्ट खड़ी है या नहीं। पहले बहुत पता चल रहा था, वाइब्रेशन कर रहा था, इंजन वाइब्रेट कर रहा था, बहुत सारी दिक्कत बननी थी इससे। तो गाड़ी भी चला के दिखा रहे हैं और गाड़ी भी काफ़ी दूर से आई है ये हमारे पास। चांदपुर है, चांदपुर से आई है, गढ़ से बहुत आगे है चांदपुर, वहाँ से आई है। हजरत लेकर आए हमारे पास गाड़ी, वीडियो देख के हमारी। तो गाड़ी हमने 5-10 किलोमीटर चला के जब गाड़ी को हैंड ओवर करेंगे और गाड़ी होगी इनों की अच्छी एकदम स्मूथ बेहतरीन गाड़ी। अब नो टेंशन होके चलाओ, कभी भी ऐसा काम नहीं